गाइस, एरोप्लेन के पीछे बनने वाली इस लाइन को क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। दोस्तों, दरअसल आसमान में एरोप्लेन के पीछे बनने वाली इस लाइन को कॉन्ट्रेल्स कहते हैं। ये तब बनती है जब एरोप्लेन 40,000 फीट ऊंचा उड़ रहा होता है। और क्या आप जानते हैं, बुर्ज खलीफा इतना बड़ा है कि आप इसे 95 किलोमीटर की दूरी से भी देख सकते हैं। इसकी चोटी से पड़ोसी देश ईरान भी दिखता है। और क्या आप जानते हैं, साइकोलॉजी कहती है कि अगर दो अनजान लोग एक दूसरे की आंखों में कुछ समय तक लगातार देखें तो उनको भी प्रेम हो सकता है। इसी तरह के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।